मित्रों, शरद ऋतु में डबल मोशन होता है, हॉट डे एंड कोल्ड नाइट। और धीरे धीरे ठंडक बढ़ती रहेगा और नवरात्रि के बाद हवा में धूल से पट ज़्यादा उठती है। इसके कारण हमको एलर्जिक ब्रोंकाइटिस हो जाता है। इसमें ड्राई कफ आना, गले में जलन होना, गले में घिसता हुआ ऐसा हो जाना, आंखें जलना, छींके आना, नाक में से पानी आना, ये सब कुछ यही सीज़न में ज़्यादा होता है। इसमें ज़्यादातर बच्चों में ज़्यादा होता है। कफ वाली खांसी, साथ फीवर भी आता है और टॉन्सिल्स भी हो जाता है। इसमें होम्योपैथिक में एकोनाइट, इपिकेनम और पंसेटिका का उपयोग कर सकते हैं।